बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो टोटका है वो है काली खांसी के बारे में। काली खांसी बहुत ही तकलीफ़ देह अमल है। अक्सर बच्चों में जो काली खांसी का जो मर्ज़ है वो पाया जाता है, तो इसकी अलामात ये हैं कि खांसते खांसते सांस रुकने लगती है, चेहरा सुर्ख हो जाता है। तो काली खांसी के लिए एक मुजरब टोटका, केले के खुश्क पत्ते ले लें, उसको जलाकर उसकी राख बना लें। थोड़ी सी राख लेकर उसमें थोड़ी सी शहद मिलाएं और वो बच्चों को दें आप। इंशाअल्लाह उससे काली खांसी जाती रहेगी। दुआओं में याद रखिएगा। फिर हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफ़िज़।